एक आदमी के पास एक प्यारा सा कुत्ता था, लेकिन उस कुत्ते को दिल की गंभीर बीमारी थी जिससे वह ज्यादा दिनों तक जिंदा नहीं रह सकता था। एक दिन उसकी तबीयत बहुत ज्यादा बिगड़ गई तो वह आदमी उसे डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने जांच करने के बाद कहा, अब इसे नहीं बचाया जा सकता। ये सुनकर वह आदमी जोर जोर से रोने लगा। उसी समय वहां से गुजरते हुए एक और कुत्ते ने यह सब सुन लिया। उस कुत्ते को उस आदमी का दुख देखा नहीं गया। उसने अपना दिल उस बीमार कुत्ते को दे दिया। वह खुद जिंदा नहीं बच सका, लेकिन उस आदमी का कुत्ता ठीक हो गया। आदमी बहुत खुश तो हुआ, लेकिन साथ ही बहुत रोया भी, क्योंकि उस बेनाम कुत्ते के बलिदान के लिए किसी ने भी एक लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।